कभी ये दुआ कि वो मेरा है फ़कत, कभी ये डर कि वो मुझसे जुदा तो नहीं, कभी ये दुआ कि उसे मिल जाएं सारे जहां की खुशियाँ, क्या बात। कभी ये डर कि वो खुश मेरे बिना तो नहीं, वाह। कभी ये तमन्ना कि बस जाऊं उसकी निगाहों में, कभी ये डर कि उसकी निगाहों को किसी ने देखा तो नहीं, कभी ये ख्वाहिश कि ज़माना हो मुंतज़िर उसका, कभी ये वहम कि वो किसी से मिला तो नहीं, कभी ये आरज़ू कि वो जो मांगे मिल जाए उसे मुझसे, कभी ये वसवसा कि उसने मेरे सिवा कुछ मांगा तो नहीं।